ना, इसे उठाकर अंदर किचन में रख दीजिए ना। अरे शेठ आप रहने दो, चंपक रख देगा ना। क्या बोला? दिमाग ठिकाने में तुम्हारा? क्या मतलब क्या है तुम्हारा? क्या बोला? क्या हुआ भाई? दरअसल हम जब भी हिचकी ले रहे हैं, अच्छा, कौवे का आवाज आ रहा है भाई। क्या खाए थे? Well, I had a lunch. ए